नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ राज शर्मा और आप देख रहे हैं हाय दोस्तों। आज की कहानी की ओर दोस्तों, आज की कहानी योगेश की भेजी हुई है जो उत्तराखंड से अब बिलोंग करते हैं। ये घटना उनके साथ में घटी थी 2004 में, यानी इस घटना को बीते लगभग 20 साल हो चुका है। तो क्या हुआ था योगेश के साथ में, आइए उनकी कहानी को विस्तार से समझने की कोशिश करते हैं योगेश के ही पॉइंट ऑफ व्यू से। दोस्तों, मेरा नाम योगेश है। मैं उत्तराखंड का रहने वाला एक छोटे से गांव का। अब मैं गरीबी में जूझ रहा था। मेरा परिवार अब गरीबी में जैसे तैसे गुजर बसर कर रहा था। मेरे पिता अब एक तरह से बीमार पड़ चुके थे। अब घर की जिम्मेवारी मेरे ऊपर में आ चुकी थी। मैं पढ़ा लिखा था। अब मैं अपने एक जानने वाले से गुहार लगाई कि मुझे कोई काम दिला दीजिए, चाहे कैसा भी काम हो, मुझे पैसा मिलना चाहिए ताकि मैं अपने पिता का इलाज करा सकूं, अपने घर का खर्चा बहन कर सकूं। आखिरकार मेरी गुजारिश अब उन्होंने मान लिया। अब कहने के देखो योगेश, काम तो है लेकिन उसमें टेबल टाइम नहीं है। अब आने का तो टाइम है लेकिन जाने का कोई टाइम नहीं है। जब तुम्हारा काम खत्म हो जाएगा और तुम्हारा सुपरवाइजर बोलेगा तब तुम जा सकते हो। हाँ, वो फालतू टाइम जो तुम गुजारोगे ना उस जगह पर, उसका ओवर टाइम ही मिलता है। तो देख लो, अगर तुम कर सकते हो तो चलो मैं तुम्हें लगवा देता हूँ। अब मेरे को क्या चाहिए, ज्यादा से ज्यादा काम, ज्यादा से ज्यादा पैसा। मैं तो ऐसा ही काम ढूंढ रहा था। एक तरह से मुहमांगा मुराद मुझे मिल चुका था। पहली बार मैं एक नौकरी करने जा रहा था। मन में बड़ा उत्साह था। अब मैं समझ गया कि अब हमारी घर की गरीबी दूर हो जाएगी। अब हमारे पिता का इलाज हो पाएगा। अब मैं खुशी खुशी उस जगह पर चला गया। कंपनी थी और कंपनी में बहुत सारे लोग काम कर रहे थे। मेरे जो जानने वाले लोग थे अब वो एक तरह से अब वहाँ के वाकिफ थे। सब लोग लगभग जानते थे उनको। ठेकेदार जी बुला करते थे। आखिरकार मुझे काम मिल चुका था। अब वाकई काम थोड़ा मेहनत का था, लेकिन मैं मेहनत से भागता नहीं था। मुझे तो अपने बूढ़े बाप का ख्याल आता था। घर का अब चूल्हा कैसे जलेगा उसका ख्याल आता था। मैं मेहनत करने लगा। पहला ही दिन था। आखिरकार रात को 10 बजे अब एक तरह से हमारी पाली खत्म हुई थी। अब नई पाली अब स्टार्ट होने वाली थी। नए लोग इंतजार कर रहे थे पाली में आने के लिए। लेकिन जब गेट पर निकला ना तो बस खड़ी थी। अब आसपास के जो गांव के लोग थे अब उनको छोड़ने का भी काम कंपनी करती थी। ये तो बड़ा अजूबा था मेरे लिए। अब मैं भी पूछा बस वाले से, भैया क्या हमारी साइड में जाओगे? तब कहने लगा, हाँ हम उधर से छोड़ते हुए जाएंगे। अब मैं उस बस में सवार हो चुका था। वाकई में हम अपने रास्ते पर उतर चुका था, मेन रोड पर। अब वहां से मुझे 1.5 किलोमीटर पैदल चलना था। अब अपने गांव के रास्ते में पहाड़ी जंगली रास्ता था। अब मैं वो रास्ता तो अब खेलते हुए दौड़ते हुए पार कर सकता था। आखिरकार 11 बज चुका था रात को जब मैं अब उस मेन रोड से अपने गांव की तरफ चल पड़ा। अब मैं बेहद खुश था कि चलो आज मैंने अच्छा काम किया, ओवर टाइम भी अच्छी हो गई है। अब जो सैलरी मिलेगी ना तो पैसा ज़्यादा मिलेगा। अब हमारा परिवार में कोई भूखे नहीं रहेगा। मेरी पिताजी का इलाज सही ढंग से होगा। अब मैं खुशी खुशी अपने घर के रास्ते चल रहा था। एक चौराहा था। अब चौराहा पर आया ना तो मैं देख करके हैरान रह गया क्योंकि वहाँ दिन के टाइम में अब कुछ छोटी मोटी दुकानें लगा करती थी। आसपास के गांव के लोग आके जरूरत के सामान खरीदते थे। साग सब्जी, फल फ्रूट, अंडा, ये सब चीज़ें वहाँ पर मिलता था। लेकिन ये बाजार दुकान जो था ना ये शाम तक चलता था, 7-8 बजे तक। इसके बाद वो लोग अपने अपने गांव लौट जाते थे। जब मैं 11 साढ़े 11 के आसपास पहुंचा उस जगह पर तो मैं देख करके हैरान रह गया कि एक खोमचा लगा हुआ था अंडों का ट्रे का। अंडा बहुत सारा, और वो भी बड़े बड़े साइज का। ऐसा अंडा मैंने देखा ही नहीं था। तब मुझे ज्ञात हुआ कि अरे ये मुर्गी के अंडे नहीं, ये तो बतख वाले अंडे हैं। ऐसे ही मुझे मोटे मोटे से दिखाई दे रहे थे। एक लड़की अब वहाँ की अब दुकान की मालिकिन थी। जैसे उस लड़की ने मुझे देखा उसके चेहरे पर मुस्कुराहट दौड़ गई थी। कहने लगी, बाबू सही टाइम पर आए हो, बस अभी अभी अंडा लेके आई हूँ, कितना लोगे आप? मेरे जेब में तो अब अंडे खरीदने के पैसे नहीं थे। ये अंडे तो महंगे हो गए, ये बतख के अंडे थे। मैं बोला नहीं मुझे अंडा नहीं चाहिए। लेकिन मैं हैरत में था कि रात हो चुका, आधी रात होने वाला है। ये लड़की का कौन सा दुकान लगाने का टाइम है? इस टाइम भला घर से कौन निकलता है? सब तो आराम करते हैं।
लेकिन ये अपना दुकान सजा के बैठी हुई बहुत सारे अंडे लेकर के, कौन आएगा खरीदने के लिए भाई रात में? सब लोग अपने घर में आराम कर रहे हैं। मैं बड़ा हैरत से देख रहा था उस लड़की की तरफ। लड़की कह रही थी, कोई बात नहीं, तुम्हारे पास पैसे नहीं है ना, उधार ले जाओ, जब तुम्हारे पास में आएगा ना तब तुम मुझे लौटा देना। मुस्कुरा रही थी। हाँ, लड़की सुंदर भी थी, मुझे अच्छी भी लग रही थी चेहरा मोहरा से। हाँ, मैं जानने लगा, नहीं नहीं, मेरे पास में पैसे नहीं है, पता नहीं कब पैसे आएंगे। हाँ, हम ये अंडे खाते भी नहीं हैं, हम तो मुर्गी के अंडे खाते हैं। तब लड़की कहने लगी, ये ऐसा वैसा अंडा नहीं है, इस अंडे में बहुत सारा ताकत है, जादुई अंडा है एक तरह से मैं कहूँ तो। मैं उसकी बात पर हैरान रह गया, कैसे जादुई अंडा? तब वो कहने लगी, इस अंडा को एक बार खा के तो देखो, देखो तुम्हारे शरीर में कितनी ताकत आती है। अब एक तरह से ये मेरे लिए तो जादुई अंडा है, अब मैं जादुई अंडा ही बेचती हूँ। मैं कहने लगा कि तुम इतनी रात को और वो भी अकेले, अब आसपास में कोई नहीं है, कौन से गांव की हो? कहने लगी, गांव से क्या लेने देना है, तुम्हें अंडे चाहिए, अंडे ले जाओ, और पैसा नहीं है कोई बात नहीं, जब तुम्हारे पास पैसा हो तो दे जाना, इतना तो मैं कर ही सकती हूँ, तुम भी अच्छे घर के लग रहे हो। मैं कहने लगा, देखो मैं बहुत गरीब परिवार से हूँ, अब मेरे पास अंडे खाने के औकात नहीं है इस टाइम में, मेरे पिता बीमार हैं, दवा दारू की जरूरत पड़ रही है, घर में कभी चूल्हा जलता है कभी नहीं चलता है, और आज मैं एक नया काम पकड़ के आ रहा हूँ और उसी काम में आने में मुझे लेट हो गया। लड़की कहने लगी, अरे थोड़ी देर बैठो ना, हम बात करते हैं ना, अब तुम्हारे साथ बात करने में बहुत अच्छा लग रहा है। मैं कहने लगा, देखो सुबह मुझे काम पर भी जाना है, मुझे लेट हो जाएगी, तुम तो अपनी दुकानदारी चला रही हो, लेकिन मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि इस रात को कौन तुम्हारे पास में आएगा। लड़की मुस्कुराती रही, कहने लगी कि तुम अंडा ले जाओ ना, बाकी सब काम को छोड़ो, पैसा बाद में दे देना जब तुम्हारे पास में हो, इस महीने में नहीं तो अगले महीने दे देना, लेकिन एक बार अंडे को चख कर देखो, तुम्हारे शरीर में ताकत आ जाएगी, अब तुम्हारे जो पिता बीमार है ना वो भी सही हो जाएंगे। मैं बहुत हैरान था, लेकिन वो अंडा मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि वो अंडा मुझे लेना चाहिए या नहीं। अब मैं उधार तो कभी किसी से लेता नहीं था, मेरा ज़मीर गवारा नहीं करता था कि मैं किसी से उधार लूं। अब मैंने मना कर दिया, नहीं जी मुझे अंडा नहीं चाहिए, जब मेरे पास में पैसे होंगे तब मैं लेके जाऊंगा। मैं चलने लगा, तभी लड़की कही कि थोड़ी देर रुको ना, अब देखते जाओ मैं अंडा कैसे बेचती हूँ। मैं कहने लगा कि अरे कोई ग्राहक नहीं है, तुम अंडा कैसे बेच लोगी, मुझे तो लग रहा है कि तुम दीवानी हो और अंडा लेकर रात में आ चुकी है, तुम्हें रात दिन का कोई फर्क नहीं है, कौन आएगा इतनी रात को। वो कहने लगी, थोड़ी देर बैठो, मेरे से बात करो, अब फिर निकल जाना, तब तक हमारा टाइम हो जाएगा अंडा बेचने का। मैं उसकी बात से बहुत हैरान था, मैं कई बार जाने की कोशिश कर रहा, लड़की टोक देती, अरे रुको ना, थोड़ी देर बैठो मेरे साथ में। अब एक तरह से वो लड़की मेरे को भ्रमित कर दिया था, मैं जाने की कोशिश तो करता था, लेकिन जैसे ही टोकती मैं रुक जाता, उसके पास जैसे खींचा चला जाता था। वो लड़की मेरे ऊपर में अब कोई जादू कर रखा था, लेकिन मैं अपने होशो हवास में था। मैं उससे बातचीत पूछ रहा था तुम्हारे परिवार में कौन कौन है, तुम्हें अंडे बेचने की क्या जरूरत है, वो भी रात में अकेली लड़की। तब वो लड़की कहने लगी, तुम मुझे ऐसी वैसी मत समझो, मुझे कोई हाथ नहीं लगा सकता है, अगर तुम्हारे में हिम्मत है तुम भी लगा के देख लो, देखो तुम्हारे साथ में क्या करती हूँ। वाकई में लड़की बहुत ही साहस भरी थी, मैं उसके साहस को अब एक तरह से अब समझ रहा था, इतनी हिम्मत है इसमें कि वो जैसा कह रही है शायद वो कर भी पाएगी। अब मैं कहने लगा, देखो मुझे लेट हो रहा है, मुझे अब जाना है, अब तुम अंडा बेचो, अब मैं अपने घर की तरफ चला। तब लड़की कहने लगी, ठीक है जाओ, मैं बेच लूंगी। मैं चल पड़ा था, इस बार लड़की ने मुझे टोका नहीं, लेकिन दिल में एक हैरत हो रही थी कि आखिर आधी रात को इतना सारा अंडा लेकर के, और ये लड़की किसको बेचेगी, सब तो अपने घरों में नींद ले रहे हैं, कौन आएगा इनका अंडा खाने के लिए, और वो भी आधी रात के वक्त। मैं कुछ देर तो गया, मेरे मन में यही बार बार ख्याल आ रहा था कि मैं रुकूं, कहीं पर छिप कर देखूं, आखिर यहाँ पर कौन लोग आते हैं, कौन इसका अंडा खरीदता है।
मेरे मन में जिज्ञासा जाग चुकी थी। अब मैं एक झाड़ियों को ओट में हो चुका था। बिल्कुल अब वो लड़की मुझे देख नहीं पा रही थी। उसकी नज़रों से तो मैं गायब हो चुका था। मैं अपने घर की तरफ चला गया था उसकी नज़र में, लेकिन मैं उस पर निगाह रखे हुए था। आधा घंटा बीता, पौन घंटा बीता। मुझे लगा कि मैं अपना समय नष्ट कर रहा हूँ, मुझे अपने घर चलना चाहिए। ये लड़की जरूर पागल है, तभी तो आधी रात के आकर के और उस चौराहे पर अब अंडा बेच रही। कौन अंडा खाएगा भाई। अब मैं जैसे ही जाने के हुआ, तभी मेरी नज़र जो देखा मैं समझ नहीं पाया। मैं देखा कि 10-12 लोगों का झुंड उस जगह पर आ रहा है। अब वो जमीन पर नहीं चल रहे हैं, जैसे हवा में तैर रहे हैं। हवा में तैरते हुए उस लड़की के पास में आ चुके थे। लड़की उनसे बात कर रही थी, कितना चाहिए कितना चाहिए, सबसे पूछ रही थी। जो जितना मांग रहा था उतना ही अंडे उसको दे रही थी। अंडे वही तोड़ करके और वो खा लेते थे। कच्चे अंडे को छिलके साइड में फेंक देते थे। अब 10-12 लोग पूरा का पूरा ट्रे खा चुके थे। लड़की अब अपने काम में लगी हुई थी, लेकिन उसको मिल क्या रहा था मैं देख करके हैरान रह गया। वो लड़की, अब वो लोग जो थे, अब एक तरह से उसको फूल, कोई पता नहीं क्या क्या दे रहा था, कोई पत्थर दे रहा था, कुछ ना जाने। पैसे तो मैं देखा ही नहीं कि कोई पैसा उसको दे रहा हो। आखिर ये लोग हवा में चल के आ रहे हैं, पैरों पर नहीं चल रहे, उड़ते हुए जैसे आ रहे हैं। ये सारे अंडे उस लड़की खा चुके थे और ऊपर से कोई फूल दे रहा है, कोई पत्थर दे रहा है, कोई ना जाने क्या क्या दे रहा है। मेरी समझ से बाहर था। मैं सबको देख करके हैरान रह गया कि आखिर ये लड़की कौन है एक्चुअल में, और ये लोग कौन हैं। 10-12 लोग जो एक झुंड में आए थे और हवा में जैसे तैर करके चल रहे थे। मैं तो देख करके अचंभा रह गया था। आखिरकार वो लोग अंडे खा करके चल पड़े थे और वो लड़की जो जो सामान दे रहा था उस सामान को एक टोकरी में रखती जा रही थी, सहेज सहेज करके। उसकी आंखों में चमक में देख रहा था और जितने अंडे टुकड़े थे जो लोग खा करके फेंक गए थे, उनको उठा उठा करके एक टोकरी में रखती जा रही थी। अचानक वो लोग चले गए ना, मेरे मन का जिज्ञासा जाग पड़ा था कि आखिर ये लोग कौन थे। ये इस तरह से कैसे बर्ताव कर रहे थे जैसे हवा में चल के आ रहे हैं। ये कच्चे अंडे सारे के सारे खा गए। मैं मुझसे रहा नहीं गया। मैं तो डरा नहीं, क्योंकि मैं आसपास के गांव का रहने वाला। उस जगह पर दिन के टाइम में अब ऐसे ही छोटे मोटे दुकान लगा करती थी, लेकिन ये रात का टाइम था। मैं हिम्मत करके उस लड़की के पास गया। लड़की देखते ही मुस्कुराने लगी। कहने लगी, मुझे पता था कि तुम छिपे हुए हो, मैं सब कुछ देख रही थी। तुम मुझे धोखा देने की कोशिश कर रहे थे ना, कि तुम जैसे अपने घर चले गए। तुमने देख लिया ना कि मेरे अंडे कैसे बिक गए एक झटके में। कितने लोग आए और सारे अंडे खा के चले गए। मैं तो तुम्हें अंडा देना चाहती थी, लेकिन तुम्हारा नसीब ही खराब था कि तुमने नहीं लिया। जाओ, आप जाओ अपने घर पर। लेकिन मैं उसको देखता जा रहा था। सुंदर लड़की, जवान लड़की, और चेहरा हंसी से भरा हुआ। सारे टूटे हुए अंडे को टोकरी में अब समेट चुकी थी। वो जो एक तरह से जो फूल था, पत्थर था, ना जाने लकड़ी जैसा बहुत सारा सामान था, जैसे कोई जड़ी बूटी हो। उन चीज़ों को सहेज सहेज करके, तह लगा करके अब वो टोकरी के अंदर में रख रही थी। मैं देखता ही रह गया। तभी मैं पूछ बैठा, अरे ये कौन लोग थे जो पैदल नहीं चल रहे थे, हवा में उड़ के आ रहे थे? क्या ये कोई भूत प्रेत थे या फिर क्या थे जो तुम्हारे एक झटके में सारे अंडे खा के चले गए? लड़की मुस्कुरा के कहने लगी, हाँ, कुछ ऐसा ही समझ लो। ये लोग हमारे पास रोज आते हैं। अब मैं एक तांत्रिक की बेटी हूँ। ये काम मेरे पहले पापा किया करते थे, मेरे पिता किया करते थे, लेकिन अब बुजुर्ग हो चुके हैं। इसके बाद उन्होंने अब ये काम मुझे दे दिया है। आइए, मैं काम करती हूँ। ये सब चीज़ देख रहे हो ना, ये ढूंढने जाओगे तो तुम्हें नहीं मिलेगा। बहुत ही कीमती, इससे कीमती दवाई बनती है, अच्छे अच्छे रोग को इलाज होता है। बहुत ही काम वाली चीज़ है सब। हम इन्हीं के बदले में वो अंडे उनको देते हैं।
देखो हमारा अंडा सब बिक चुका है, अब तुम जाओ अपने घर पर। मैं तो बस ठगा सा देखता ही रह गया, ये लड़की क्या है भाई। मैं पूछा कि वाकई में तुम अब इंसान हो? कहने लगी तुम छू के देखो, अगर तुम्हें विश्वास नहीं है। मैंने वाकई में उस लड़की का हाथ छू के देखा, एकदम मुलायम नरम हाथ, इंसान लड़की की तरह था। और तब वो लड़की कहने लगी, क्या तुम वाकई में गरीब हो? मैंने बोला, हाँ मैं बिल्कुल गरीब हूं, जो मैंने बताया था एक एक अक्षर सत्य बताया था। मेरी जो माली हालत है बहुत ही खराब है। लड़की सोचने लगी और कहने लगी, मैं क्या तुम्हारी मदद करूं? मैंने बोला, कैसी मदद? और तब वो कहने लगी कि हाँ मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ, और देखो तुम अमीर बन सकती हो। मैं उसकी बात सुन करके हैरान रह गया। कैसे? मैं पूछ बैठा। और तब वो कहने लगी कि हाँ एक काम है, अगर वो तुम काम कर लोगे ना तो वाकई तुम अमीर बन जाओगे। मैं पूछने लगा, कैसा काम? और तब वो कहने लगी, छोटा सा काम है, एक पत्थर उठाना है, वजनी पत्थर है, और पत्थर को उठा लोगे ना तो उसके नीचे अब एक खजाना छिपा हुआ है, जेवर है, सोने चांदी है, और वो तुम लेके जा सकते हो। मैं बहुत हैरान था, आखिर ये लड़की क्यों नहीं ले जा सकती? ये तो मेरे से ताकतवर है, मैं कहूँ तो तांत्रिक की बेटी है। मैं कहने लगा कि तुम क्यों नहीं उठा लेती है? जब तुम्हें पता है कि उस जगह पर खजाना छिपा हुआ है तो तुम ये काम तो कर सकती हो। वो कहने लगी, नहीं नहीं मैं वो काम नहीं कर सकती, मेरे पिता अब ऐसी चीज़ों को घर में आने नहीं देते, लेकिन तुम तो कर सकते हो, तुम्हारे ऊपर कोई बंदिश नहीं है, और तुमको इन चीज़ों की जरूरत भी है। तुम गरीब परिवार से हो, तुम्हारे पिता का इलाज भी करना है, तुम्हारे घर के खर्चे के लिए पैसे भी चाहिए। अगर तुम उस पत्थर को उठा पाओ ना, तब तुम उस खजाने को पा सकते हो। मैं लालच में फंस गया था। मैं कहने लगा, कितनी दूर है जाना? कहने लगी, आधा घंटा का सफर है, और तुम आसानी से चल सकते हो मेरे साथ में, मैं इतना तो काम तुम्हारा कर ही सकती हूँ। मैं भी अब लालच में आ गया था। अब मैं कहने लगा कि सच्ची बात है। और तब वो लड़की बोली, हाँ मैं अपनी आंखों से देखी हूँ उस खजाना को, इतना खजाना है कि तुम्हारी 7 पुश्ते आराम से बैठ के खाएगी। मैं अब वही बात हो रहा है कि तुम रात में आके अंडे बेच रही हो, वो खजाने को अब ले जाके कहीं बेच देती, आराम से तुम्हारी भी जिंदगी कट जाती। और तब वो मुस्कुराते हुए कहने लगी कि ऐसी मेरी किस्मत कहाँ। मैं तो कई बार सोची कि उस खजाने को हासिल करूं, लेकिन मेरे पापा ही आड़े आ जाते हैं, मना कर देते हैं कि नहीं बेटी, उस खजाने को तुम छूना तक मत। लेकिन तुम पर कोई बंदिश नहीं है, ये तुम्हारी मैं मदद जरूर कर सकती हूँ। आखिरकार मैं लालच में फंस चुका था। अब मैं कहने लगा, क्या तुम्हारे पास आज रात वक्त है? और तब वो कहने लगी, हाँ ऐसे काम की मदद के लिए मैं हमेशा तैयार रहती हूँ, चलो मैं तुम्हें वो पत्थर दिखा देती हूँ जिसके नीचे खजाना छिपा हुआ है। मैं तो जैसे अपने आप को बड़ा खुशनसीब समझ रहा था। अब मैं उस लड़की के जाल में फंस चुका था। अब मैं एक तरह से उसकी लड़की के पीछे पीछे चलने लगा। वाकई में आधा घंटा का सफर पहाड़ी रास्ता पार करते हुए जंगल झर और उस स्थान पर पहुंच चुके थे। एक काला सा पत्थर था, पत्थर देखने में वजनी था, और लड़की ने इशारा किया, बस हम पहुंच गए, यही तो पत्थर है, इस पत्थर को उठा दो और देखो अंदर खजाना छिपा हुआ है। इतना ही तो काम करना था। मैं अब देखने लगा, क्या मैं इस पत्थर को उठा पाऊंगा? क्या मैं ऐसा कर पाऊंगा? लड़की कहने लगी, अरे देर क्यों कर रहे हो, अब टाइम तुम खराब कर रहे हो, जल्दी से इस पत्थर को उठाओ और खजाना समेटो, और तुम भी अपने घर जाओ और मैं भी अपने घर जाऊं। वाकई में लालच कहते हैं ना, बहुत इंसान को जल्दी आ जाता है, और वो लालच मुझे भी आ चुका था। मैं उस पत्थर को अब जोर आजमाने लगा। वाकई पत्थर बहुत वजनी था, लेकिन लालच शरीर में आ जाता है ना तो ताकत बढ़ जाती है, और वैसे ही मेरे शरीर में लालच आ चुका था और ताकत तो बढ़ चुकी थी। मैं कैसे भी उस खजाने को पाना चाहता था। आखिरकार जोर लगाया, पत्थर हिला, और तब मेरी ताकत अब एक तरह से और बढ़ चुकी थी। एक खुशी का ठिकाना अब नहीं रहा जब पत्थर हिला तो
मैं बोला इतना पत्थर हिला दिया हूँ तो बस थोड़ा सा मेहनत करना है, अब ये सरक जाएगा, उठाकर इधर रख दूंगा। हाँ वही मैंने किया, पूरी ताकत लगा करके पत्थर को अब 2 इंची ऊपर उठा दिया था। हाँ वाकई में जब पत्थर साइड में रखा ना तो मेरी आंखें अब उन खजाना को देख रही थी। चमकते हुए सोने चांदी मुझे नजर आ रहे थे, लाल रंग की पोटली में रखे हुए थे। जैसे ही पत्थर रखा, हाँ वो लड़की भी आंख फाड़ के देख रही थी उस खजाने को, हाँ मैं भी। हाँ तभी वो लड़की बोली, अब जल्दी करो, हमें यहाँ से निकलना है, नहीं तो बॉस अब काम में दिक्कत आ जाएगा, परेशानी खड़ी हो जाएगी, हम ज़्यादा देर तक यहाँ पर रुक नहीं सकते, जल्दी करो, उस खजाना को उठाओ, आइए फिर पत्थर वापस उसी जगह पर रख दो। जैसे ही मैं उस पोटले को उठाने वाला था, अभी छुआ भी नहीं था, तभी पीछे से एक कड़कती हुई आवाज सुनाई, हाथ मत लगाना इसको। इतनी भारी आवाज सुनकर के मैं दंग रह गया था। उस भारी आवाज की सुनकर के मेरे हाथ कांप गए थे। बस मैं उस खजाने को बस छूने ही वाला था, और तभी वो कड़कती हुई भारी आवाज मुझे सुनाई दी। जैसे ही पलट के देख रहा था, मेरी लड़की जो थी वो मेरे बगल में खड़ी थी, और जैसे ही आवाज सुनाई पड़ी मैं पलटा हूँ, लड़की अपनी जगह से गायब हो चुकी थी। पीछे देख रहा हूँ तो एक महात्मा खड़े थे, हाथ में कमंडल छड़ी लिए हुए, और उनका चेहरा एकदम गुस्से से कांप रहा था। जब मैंने देखा ना तो मैं और डर गया था। उस लड़की को ढूंढने लगा कि लड़की कहाँ गायब होगी, लड़की कहाँ गायब होगी, लेकिन लड़की तो जैसे आसमान में उड़ चुकी हो या जमीन में समा चुकी हो, लड़की थी ही नहीं वहां पर। महात्मा जी गुस्से से कांप रहे थे और डांटते हुए कहने लगे, तुम यहां पर कैसे आए, कैसे तुम पहुंचे यहां पर। मेरी तो हालत खराब हो गई थी उनको देख करके, और कहने लगे, जैसे तूने पत्थर उठाया है ना, दोबारा से वापस रख दो। जैसे उनका आदेश का मैं पालन करने लगा, डर मेरे पूरे शरीर में। मैं निगाहें अब मुड़ मुड़ कर कुछ लड़की को ढूंढने की कोशिश कर रहा हूं जो यहां तक लेके आई थी, लेकिन वो तो गायब हो चुकी थी। अब तो एक महात्मा मुझे आदेश दे रहे थे, उस पत्थर को जहां से उठाया था वहीं पर रख, नहीं तो अनर्थ हो जाएगा, तू इसी जगह पर फंस के रह जाएगा, अब फिर तू कभी अपनी दुनिया में वापस नहीं लौट पाएगा। जितना जल्दी हो सके पत्थर को रख, देर मत कर। मैं कांपते हाथों से उस पत्थर को फिर उठाया, बड़ी मुश्किल से उस जगह पर सेट कर पाया। और तब बाबा कहने लगे, तू कौन है। मैं बाबा से बोला, बाबा मैं पास का गांव का रहने वाला हूं। और मैं डरते डरते पूरी बात बताया कि बाबा उस लड़की ने मेरे ऊपर जैसे कोई जादू कर रखा था। बाबा बहुत गुस्से में थी और कहने लगे, उस जगह से फटाफट हट, जिस गांव का है उधर लौट जा, देर मत कर, इस जगह पर तुझे आना नहीं चाहिए। मैं कांप के रह गया था। हे प्रभु, ये मेरे साथ में क्या हो रहा था। मैं बेहद डरा हुआ था, बदन कांप रहा था डर के मारे। अब मैं वाकई उस जगह से अब अपने गांव के रास्ते पर चलने लगा था, और तभी बाबा पीछे से आवाज दी, ठहरो, रुको। मैं जहां था वहीं पर खड़ा रह गया। बाबा मेरे पीछे आए और अपने कमंडल से कुछ जल निकाल करके मेरे ऊपर छिड़क दिया, और जैसे ही जल छिड़का मेरा शरीर एकदम जैसे बिजली का करंट लगा हो, एकदम ऐसा ही मुझे महसूस हुआ। अब फिर कुछ देर मन में बेचैनी थी, और फिर अचानक सब कुछ सही हो गया। बाबा कहने लगे, जितना जल्दी हो सके लड़के तू निकल जा, और दोबारा उस लड़की को देखे ना तो उसके पास जाने की कोशिश नहीं करना। वो लड़की कोई आम इंसान नहीं है, वो एक प्रेतनी है, और तुम जैसे भोले भाले लोगों को देख करके अपना जाल फैलाती है। अगर तुम उसके जाल में फंस जाते, उस जेवर को तुम छूते, तुम उसी जगह पर उसी ज़मीन के अंदर चले जाते, दोबारा धरती पर मतलब इस जगह पर दिखाई नहीं देते। बाकी ही वो डरावना पल था मेरे लिए। मैं कांपता हुआ उस जगह से अपने घर की तरफ भाग गया था। और इसके बाद मैं नौकरी पर तो गया, लेकिन मैं रात के टाइम घर नहीं लौटता था, उसी कंपनी में आराम करता था। जब सुबह हो जाती थी तब मैं लौट करके घर आता था।
ये बात मैंने अपने परिवार को किसी को नहीं बताया था। अगर ये बात बताता ना तो मेरे परिवार के लोग मुझे बहुत चाहते थे और वो नहीं कभी कहते कि तुम बेटा काम पर जाओ। तो दोस्तों ये थी आज की कहानी। ये कहानी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों ये भी चैनल आप ही का है, इसको भी अपना प्यार दीजिए। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर कीजिएगा। अब फिर हम मिलते हैं इसी चैनल पर दोस्तों कल एक नई कहानी के साथ में। आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। नमस्कार।